कुलविंदर सिंह की कार का हो गया पंचर पर हमें जैक नहीं खोलना आ रहा भाई। देखो जैक, अखिल सिंह प्रोफेशनल मैकेनिक थे पर अब इनकी तरकीबें काम नहीं आ रही हैं। खोल लिया ओ भाई, खोल लिया भाई, खोल लिया। हाँ नू चलेगा ये। कुलविंदर सिंह की बीएम टायर कुलविंदर सिंह ने फाड़ दिया है। आना ही नहीं यार जैक। आएगा यार। यही है जैक वाली। हाँ ठीक है जैक नहीं। यार मैंने अपनी गड्डी चेक रखी इससे। क्या कहते हो आप कुलविंदर? बंदा कच्चा है। बंदा कच्चा है। तेरी कितना ग्राउंड क्या ग्राउंड क्लियर तेरी तो बढ़िया है। तो फिर बड़ा करना पैना। हाँ ऐसे एट रख के ना चाड़ने पैना मेरे ख्याल में। स्ट्रेस का माहौल है। टाइम लेना ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਨੋਨੇ ਨਹੀਂ ਆਣ ਹੋਇਆ। ਡਾਡਾ हाँ वध रही है। ਡਾਡਾ खत्म है टायर तेरा। आ हुई भाजी है ਹਿੱਸਾ वही है जेड़ा थोड़ी देर पहला ही है। ਜਾਂਦੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ। खुली खिड़कियों में ले रहे एसी की हवा। अखिल ਨਹੀਂ सिंह ਜਾਣੀ ਅੱਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ ਦਿਲ ਵੀ नहीं जानी। नहीं जानी नो चल गई हो वेख हुन बन रहा है प्रेशर बन रहा है। क्या लगता है आपने पंचर क्यों किया? मैंने नहीं किया ये करका अंदर ने किया। नए मैकेनिक आए हैं अभी ये चेक करेंगे क्या बात होगी। किधर खोल दी है टाइट से राइट में होनी है यार। जैक ला के हवा भरो जा कितना लगना नहीं ना निकल गई फिर। ਰਾਣਾ ਵੇਖ ਉਹਨੇ ਨਾ ਕਰਬ ਤੇ ਚਾੜੀ ਗੱਡੀ ਜੋੜਨਾ ਕਰਬ ਤੇ ਵੱਜੀ ਗੱਡੀ। ਆ ਲੱਗਾ ਸਾਰਾ ਇੱਕ ਕੱਟ ਆ ਲੱਗਾ ਆ ਪਾਟੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਟਾਇਰ ਪਾਟਾ ਉੱਥੋਂ ਆ ਪਾਟਿਆ ਵੇਖ ਇੱਥੋਂ ਹਵਾ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਟਾਇਰ ਨया ਪੈਣਾ ਓਏ। ਆ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਭਾਈ ਟਾਇਰ ਨया ਪੈਣਾ। ਮੜੀ ਨੇ ਕਿਹੜਾ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੋ ਸਜੈਸ਼ਨ ਦੋ ਆਈ ਲੱਭ ਗਿਆ। ਓਏ ਹੋਏ ਪੈਂਚਰ ਹੈਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪਰ ਲੱਗਣਾ ਨਹੀਂ। ਪੈਂਚਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇਹ ਨया ਟਾਇਰ ਪਾਣਾ ਹੁਣ। ਉਹ ਯਾਰ ਇਹਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਹੱਲ ਕੱਢ ਦੇ। ਕੀ ਆ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜ਼ਰਾ ਪੈਂਚਰ ਹੈਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ। ਆ ਪਿਆ ਪੈਂਚਰ ਆਵੇ ਯਾਰ ਆ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਵੇਖਣਾ ਜੇ ਕੋਈ ਟਿਊਬ ਲੱਭਦੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਅੱਧੇ ਘੁੱਟੀ ਵੇਖੀ। ਕਿਹੜੀ ਟਿਊਬ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ? ਉਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਟਾਇਰ ਜੋੜਾਂ ਵਾਲੀ ਟਿਊਬ ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਲਿਆ ਲੋ ਗੂੰਦ ਹੀ ਆ ਕਿ ਸਾਲੇ ਹੋਰ ਕੱਖਾ ਲੱਗਣੀ ਆ ਤੇ ਲੱਗਣੀ ਗੂੰਦ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾੜੀ ਦੀ खोल रहे हैं। ਨਹੀਂ ਲੱਗਣੀ ਟਾਇਰ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਣਾ ਦਮਾ ਤੇ ਪੈਣਾ ਹੀ ਆ ਲੋਲੂ। ਜਾਨ ਜੋਗਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਤੂੰ ਜਾਨ ਜੋਗਾ ਕਰ ਲਗਾ ਮੈਂ ਵੇਖੀ ਸਹੀ ਦੇ ਨਾ हाँ ਅੱਛੀ ਦਿਖਾ ਇਹ ਬੜਾ ਕਰਨਾ ਬੜਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਜਾਨ ਦਾ ਕੋਈ ਮੈਂ ਟਾਇਰ ਚੇਂਜ ਕਰਾਉਣਾ ਨਾ। ਫਿਲਹਾਲ ਤਾਂ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰੋ ਸਟੈਪ ਨਹੀਂ ਪਈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਟੈਪ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣੀ ਹੈ ਗੱਡੀ ਡਾਊਨ ਬੋਰਡ ਹੈ ਇੱਟ ਰੱਖਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਮਾਲੇ ਟਾਇਰ ਤੇ ਇੱਟ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਚੱਕਣੀ ਹੈ ਮਾੜਾ ਜਗਾੜ ਤੇ ਕਰਾਂ। A few moments later. हाँ जी भाई टायर पंचर लग चुका है। हवा भर चुकी है पता नहीं क्या जुगाड़ किया है। मैकेनिक फेल हो गए थे हमारे कोई दूसरा मैकेनिक आया था। अब कुलविंदर सिंह टायर चेंज करवाने जा रहे हैं। ਉਹ ਬਈ ਯਾਰ ਉੱਪਰ ਉਹ ਪਈ ਕਮੀਜ਼ टी-शर्ट ला कुलविंदर कितना खोलना नाड़ा टायर खोलना ਹਾਂ ਚੱਕਣ ਨੂੰ हाँ ਰਾਹ ਹੋ ਗਿਆ ਹੱਲ साटे काम ਟਾਇਰ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣਾ चलिए मेरा पर ਗੱਡੀ ਕਰਨੀ ਤੇ ਆਪਣੀ ਆ मैं तेरे चल रहे हैं सारे। ਆਹੋ ਫਿਰ ਚਲੋ ਹਾਂ ठीक है भाई पंचर लग चुका है। कुलविंदर सिंह गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं अपनी BMW। नया टायर डलवाने जा नया टायर चलवाने जा रहे हैं कुलविंदर सिंह अभी 8 मिनट की दूरी में। हिंदी की माँ बहन करती है बेंच कुलविंदर सिंह कितना खर्चा आ जाता है आपका कार पे? मंथली हाँ मंथली भाई वो भैंस लगी ना ना भाई देखो मंथली इंडिया के हिसाब से बोलो इसके हिसाब इंडिया के हिसाब से भाई झटका देना उनको। नहीं कोई 40-50 हजार 40-50 हजार क्या बात है भाई, क्या बात है भाई, क्या बात है होती है ना भाई किधर भाई व्यू चेक करो। BM तो BM है भाई।
पटाखे मरवा भाई। टाकियां वाला स्पोर्ट्स ਤੇ ਬੜੀ ਸੈਕਸੀ ਨਟ ਉਹ ਟਾਇਰ ਨਾਲ ਠਾਣੇ ਸਾਰਾ ਟਾਇਰ ਪੈਣ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਖੇਲ ਰਹੀ है मैं जो भूपिंदर सिंह की जैक ये वाला लग गया, ये वाला कैसे लग गया यार? जैक तो सेम था, ये तो बड़ा लग रहा है वैसे। ये कैसे लग गया इसमें? वो नहीं आया किलोरी। पता नहीं यार तो भाई ये टायर आया 40-45 कितने का। भाई लोग अपने फोटोशूट में लगे हैं। क्या बात है, क्या बात है। कैमरामैन भी हमारे एक्सपर्ट हैं। वाह। ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਬਲਿੰਦਰ? 40 ਦਾ। ਤੇ ਨया ਕਿੰਨੇ ਦਾ? नया कितने का हां जी नया किन्ने ਦਾ? 60 ਦਾ ਹੋਣਾ। 60 ਦਾ? 60 ਦਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਨया ਪਾ ਲਾ ਫਿਰ। ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। पीछे पाएगा। पीछे पा लो और इसे कहाँ जाना? कहाँ जाना? कहाँ जाना भाई? दिलप्रीत में पीछे पाएगा और इसकी कार दबाएगा। ठीक है भाई। ना कितने पैसे का टायर आएगा? 5-6 हज़ार नहीं दिया। 5-6 हज़ार? ओह माय गॉड, यू आर टू एक्सपेंसिव गाय। तो भाई टायर लग चुका है। भूपिंदर सिंह ने आज खर्चा कर दिया। फिर आपको मिलेंगे अगले व्लॉग में, ठीक है भूपिंदर सिंह? और भाई आप तो कहना चाहोगे आज की पार्टी कैसी रही? बढ़िया बढ़िया थी। केक खाया दबा के? इसका तो बच्चा होने वाला है, इसको क्या कहना है। कितना क्या है बर्फी का डब्बा भाई भी लगे होने फ्रिज और सभी लानो फ्रिज च रख दिया भाई। काम डन हो चुका है। गाड़ी निकलेगी, अभी चलते हैं भाई घर की तरफ। चलो चलो। मारे क्या करेगा वो? है भाई ये देखो, ये सीट गिरनी पड़ती है फिर भाई पीछे जा सकते हैं। क्या सही अखिल भाई गाड़ी ले तो बड़ी ले। ओके कर दे, ठीक है भाई। चल सही है, चल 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 सही है।